ये वीडियो देखकर मेरी हंसी नहीं रुक रही है, जरा आप भी देखो ये वीडियो। भैया आधा किलो जलेबी देना। दिया मैडम, 2 मिनट। भाई आधा किलो जलेबी देना। हाँ दिया भाई, 2 मिनट। चलो मैडम। कितना हो भैया? 200 रुपया। भाई मेरे को तो ना आधा किलो। हाँ दे रहा हूँ भाई। 1 मिनट। शायद सर्वर डाउन है। 1 मिनट। हाँ ठीक है, कोई बात नहीं। और अभी तो रुको। अरे भाई इसका मैं पे कर दूं क्या? हाँ चलेगा, कोई बात नहीं। ये लो। थैंक यू।